Hello students, welcome to your biology class. In our previous class where we discussed about the importance of biodiversity, pattern of biodiversity and laws of biodiversity, causes for the laws of biodiversity where we have studied in our last class. Now today we proceed the next topic of the class, that is biodiversity and conservation. So we here written as a biodiversity conservation. So why we have to conserve the biodiversity? It's a one of the major epic question. So let us see what in this, how to conserve the biodiversity, and very most important. So why to conserve the biodiversity is one of the biggest topic, biggest problem. So let us see how to conserve and why to conserve the biodiversity in today's class. Next class, next slide, picture. Okay, so the reason for biodiversity conservation, you also write the same line in your notes. What I am written here, the reason for conservation. Now conservation alli yak madbekandre, these are the three reasons. Because of this we have to conserve the biodiversity. One, narrow utilitarian argument. Narrow, बहुत छोटी ज़रूरत डे टू डे लाइफ में. जैसे फॉर एग्जाम्पल फूड, फूड कितना ज़रूरी है एक दिन में तीन टाइम होना. फूड वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट सोर्स बाई बायोडाइवर्सिटी. वहाँ एक टाइप का फूड नहीं, नंबर ऑफ द टाइप ऑफ फूड आर देयर एंड दोज आर कमिंग फ्रॉम द बायोडाइवर्सिटी. सो फॉर द narrow utilitarian, we have to conserve the biodiversity. Next, broad utilitarian argument. Broadly, how to conserve? Again, then ethics. Ethics is one more there. So, because of these three reasons, we have to conserve the biodiversity. You just write these three lines. Next slide. Now, the narrow utilitarian argument. So, what is that? See here in picture. Fruits, vegetables, medicines and different type of flowers are there only because of the biodiversity. हमको वहाँ different type के food अगर खाने को मिल रहे, वहाँ banana जैसा smooth है और खट जैसा सख्त जैसा गन्ना है और seeds है, flowers है, fruits है, different kind of fruits है, ये सब होने की वजह only because of different type of species and different type of biological diversity. So human derive economical benefits from the biological diversity. Economical benefit यानी कि वो जिससे हम पैसा कमा सकते हैं biodiversity से, जैसे कि food, fiber, firewood, construction material, industrial products like tannin, lubricants, dyes, resins and perfumes. All these are made by the biodiversity, different type of animals and plant products only. By this we can derive it. Okay. Then more than medicinal and most important medicinal plants also there. Proposal. Okay. So more than 25% of more drugs are derived from plant only. So drug यानी कि दवा बनाने का दवा जो भी medicinal है वो 25% से भी ज़्यादा प्रोडक्शन हम आपको कहाँ से मिलता है, वो तो प्लांट से ही. देन 25,000 स्पीसीज ऑफ प्लांट्स हैव मेडिसिनल वैल्यूज. 25,000 प्लांट स्पीसीज आर ओनली फॉर व्हाट पर्पस, फॉर मेडिसिनल पर्पस. तो इसके लिए ये बहुत छोटी ज़रूरत है हमारी, नैरो यूटिलिटेरियन आर्गुमेंट. इसके लिए व्हाट वी हैव टू कंजर्व द बायोडायवर्सिटी. नेक्स्ट the next is broad utilitarian argument. Broadly sense, say for example biodiversity play a major role in ecosystem services. हम जिस planet पे हैं, हम जिस earth पे हैं, ये अगर इसको देखा जाएगा broad sense से, अगर यहाँ की जगह suitable है बोल के ही हम है ना, यहाँ दिन है, यहाँ रात है, यहाँ सूरज है, यहाँ हवा है, पानी है, ठीक है, पेड़ पौधे उगते हैं, तभी एक जीवन बसता है. हम जाके चांद पे तो नहीं रह सकते, कैसा रह सकते बोलो चांद पे, खाने को है वहाँ पे नहीं,
नहीं है इस धरती पे खाने को है, वही है इकोलॉजिकल सर्विस। तुमको हवा देना, तुमको मिट्टी देना, तुमको पानी देना, तुमको पेड़ पौधे उगाना, फ्रूट्स लगाना, ये सारी चीज़ों को कौन करता है? बायोडाइवर्सिटी करता। तो इसको बोलते हैं इकोलॉजिकल सर्विसेज, जिसकी वजह से वी आर सर्वाइविंग ऑन द अर्थ। देखो अमेजॉन फॉरेस्ट प्रोडक्शन 20% ऑफ टोटल ऑक्सीजन ऑफ द अर्थ एटमोसफियर, जमीन पे का एटमोसफियर का 20% ऑक्सीजन आर प्रोडक्शन फ्रॉम द व्हाट अमेजॉन फॉरेस्ट। पॉलिनेशन, एक अगर फ्लावर फ्रूट में बनना है, यू नो वेरी गुड अबाउट द पॉलिनेशन, पॉलिनेशन होना है। पॉलिनेशन के लिए वहाँ इंसेक्ट्स है, बर्ड्स है, वो है बोल के ही वहाँ क्या हो सकता है? पॉलिनेशन हो सकता है। सी थ्रू द बीज, थ्रू द बम्बल बीज, बर्ड्स एंड बैट्स, बिकॉज ऑफ दीज एनिमल्स ओनली पॉलिनेशन इज देयर। देन नेक्स्ट एस्थेटिक प्लेजर, हम सुकून, सुकून शांति अगर जिसको हम पाना चाहते हैं तो वो नेचर में ही है। हम नेचर की चीज़ों को देख के, ग्रीन प्लांट्स को देख के, माउंटेन्स को देख के, रिवर को देख के, हमारे मन में एक काइंड का क्या आ सकता है? सुकून आ सकता है। और वो भी ब्रॉड यूटिलाइटेरियन आर्ग्यूमेंट में ही आता है, बिकॉज ऑफ दिस ब्रॉड यूटिलाइटेरियन एंड नैरो यूटिलाइटेरियन आर्ग्यूमेंट व्हाट वी हैव टू कंजर्व द बायोडाइवर्सिटी। एंड द थर्ड वन इज एथिकल आर्ग्यूमेंट, हमारी श्रद्धा, भक्ति, पूजा हमारी बायोडाइवर्सिटी से जुड़ी हुई है। फॉर एग्जाम्पल अभी दशहरा आया, हम आम के पत्ते लाते हैं, मॉस के पत्ते लाते हैं। दिवाली आया तो वो मॉस के पत्ते, वो गन्ना, ये ला के उसकी हम पूजा करते हैं। वो उसके बिना हमारी पूजा अधूरी है। ठीक है, वो लेडीज जाके वो एक ट्री को तागा बनते हैं। ठीक है, नागपंचमी को हम नाग को दूध पिलाते हैं। ये वो डाइवर्सिटी है बोल के ही वहाँ उस चीज़ की वैल्यू है। ठीक है, हमारी भक्ति जो जुड़ी सो है, ये डाइवर्सिटी से ही जुड़ी सो है। हम किसी मंदिर में या किसी दरगाह में जा रहे तो हम नारियल फूल, ठीक है, और नींबू, ये सारी चीज़ें हम यूज़ करते हैं। तो ये अलग अलग डिफरेंट की वैरायटी अवेलेबल है बोल के ही हमको हमारी एथिक्स पे एथिक्स मिला है, हमारे हमारी श्रद्धा भक्ति इसी से जुड़ी सो है। देखिए यहाँ कुछ पिक्चर्स में आप दिखा रहे हैं, ये एक पेरेंट्स है जो इनकी बिल्ली है या कुत्ता है, जो भी है, इससे इनको मोहब्बत है या प्यार है। ये बच्ची प्लांट को पकड़ लिए, यानी कि इसको इससे बिलीव है, ये इसको ये मानती है। यहाँ एक आदमी के हाथ में एक छोटा सा चिड़ी का बच्चा है, तो ये क्या दिखाता है? एक उसके तरफ एक अपना कंसंट्रेशन, अपनी मोहब्बत दिखाने को, प्यार दिखाने को, या पूजा पुरस्कार करने को हम बोलेंगे एथिकल आर्ग्यूमेंट। बिकॉज ऑफ दिस थ्री रीजन वी हैव टू कंजर्व द बायोडाइवर्सिटी। ठीक है, सो यू जस्ट राइट दिस टू लाइन्स, मेक द हेडिंग एंड राइट दिस टू लाइन्स। एंड ये तो रीजन हुआ बायोडाइवर्सिटी को क्यों कंजर्व करना। हमारी अगली क्लास में हम पढ़ेंगे बायोडाइवर्सिटी कैसा कंजर्व करना। ठीक है, तो आप इतना लिख लीजिए, कुछ डॉट है तो मुझे पूछ सकते हैं। So, thank you very much for all.